अस्सलाम वालेकुम जी। अगर आपका फ़नी कंटेंट है तो जो आपको आज मैं साउंड देने वाला हूँ, आप इस्तेमाल करके अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बना सकते हैं। आपकी वीडियो है तो आप ये वीडियो इस्तेमाल करें, ये साउंड अपनी वीडियो में इस्तेमाल करें, ये साउंड अपनी वीडियो में इस्तेमाल करें ताकि आपकी वीडियो प्रोफेशनल लगेगी, आपकी वीडियो और Bruh. Denied.